इधर जो है आग सुलगाए हुए हैं और इधर मिट्टी का तेल है और इनकी इधर ऐसे ही लगा के सेकना है कड़ू का मिट्टी का तेल। हेलो दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए ब्लॉग में। और बताइए आप सब कैसे हैं दोस्तों। आशा करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आप लोग जहां रहना हमेशा स्वस्थ मस्त अच्छे रहना। और इस समय हम भी ठीक है, लेकिन सालू जी का तबीयत अच्छा नहीं है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा उनको खांसी आ रहा है। और खांसी आ रहा तो पेट पे बहुत जरब जा रहा दोस्तों, क्योंकि अभी पेट में बाबू भी है और अभी आखिरी महीना भी चल रहा है। क्या बताएं कि खांसी आराम नहीं हो रहा। बहुत कोशिश कर रहे हैं, दवा अदरक है, नमक है, बहुत लोग बताएं खिलाने के लिए, लेकिन कुछ आराम नहीं कर रहा है। और डॉक्टर साहब दवा भी दिए थे, दवा से भी तो भी ब्लॉग शूट ही कर रहे थे दोस्तों। हमारे रूम पे बहुत मेहमान आ चुके हैं, अभी दिखाएंगे आप सभी को। चलिए, अभी एक देसी जुगाड़ नुस्खा जो है अब जमाने चल रहे हैं, उससे देखते हैं ठीक होता है कि नहीं। इधर सालू जी बैठी हैं और इधर जो है आग सुलगाए हुए हैं और इधर मिट्टी का तेल है और इनकी इधर ऐसे ही लगा के सेकना है कड़ू का मिट्टी का तेल। यहाँ भी लगा ओ लगाने दो तब तो आराम हो। अभी यहाँ पे देखते देखते देखिए कौन आ गया। तो दोस्तों कैसे हैं हम लोग। तो सरप्राइज देने आ गए भैया को बिना बताए, कोई एकदम पता ही नहीं था अचानक हाँ नहीं, सरप्राइज कैसे रहेगा, बता देंगे तो उसमें नहीं, हमें पता रहा कहाँ से एक बार मैसेज करे रहे हाय का, हमें लागत रहा आएंगे तबे ना बताओ था। और भाभी तो अभी सालू जी यहाँ पे सेक रही हैं आग सुलगा के, बात नहीं मान रही। कह रहे हैं नुकुर पे भी लगाइए और गले में भी लगाइए, फिर भी नहीं मान रही हैं। अब इनको क्या ही बताएं हम। अभी दोस्तों सभी लोग जा रहे हैं घर और रोक रहे थे लेकिन नहीं रुक रहे हैं। अभी काफ़ी टाइम भी हो रहा, कितना बज रहा है? 11:30 बजे निकल रहे हैं सब। और इधर ये छोटकी भाभी हैं, इनको हम जानते हैं। ट्विन का हुआ सबकी जाएगी ना। अरे हम लेके आए थे तो लेके जाएंगे नहीं। अच्छा तो फ्रेंड्स क्योंकि जा रहे हैं, क्योंकि सुबह ही निकल रहे हैं और इसका जो लगेज है वो हमारे घर पे ही है, इसलिए इनको सुबह ही निकलना है। तो चलिए अभी बाय बाय, हैप्पी गुड नाइट। ठीक है, गुड नाइट, मंगल यात्रा। लव यू टू। और बढ़िया से सफर करिएगा, लोग सोइएगा मत हैं। हाँ ठीक है, सभी को गुड नाइट सभी को। दोस्तों रात में बहुत सारे लोग आए थे, जैसे कि रुपतारा भाभी और छोटकी भाभी, सभी लोग चले गए, रात ही में चले गए घर। और कहीं जाना था, इसकी वजह से चले गए। और अभी हम दुकान पे जा रहे हैं। आज बारिश हो रही है, इतना गर्मी ना, पहले की तरह बारिश नहीं होती है। पहले इतना बारिश होती थी कि तालाब जो होता था ना, पूरा बाढ़ आ जाता था। लेकिन अब नहीं, जहाँ ज़रूरत है वहाँ नहीं, जहाँ नहीं ज़रूरत रहता है भगवान वहीं पे खूब पानी बरसते हैं। तो यहाँ पे भी पानी की ज़रूरत वैसे तो नहीं है, लेकिन गर्मी है तो चाहिए पानी, क्योंकि आदमी, पेड़ पालो, जानवर, बहुत सारे लोग इस तरह तकलीफ़ में हैं कि पानी बरसे भगवान, लेकिन नहीं बरस रहे हैं। अभी दुकान से आ चुके हैं, रूम पे गए थे दोस्तों चाय पत्ती लेने के लिए। और इधर साहब जी नाश्ता वास्ता करके टहल रही हैं। और इनको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही थी, लेकिन रात में जो हम बताएं कि किरासन का तेल यानी कि मिट्टी का तेल नहीं था, तो हम लोग डीजल से इनका पैर और जैसे बताएं उस तरह नहीं की हैं, नहीं तो इनका पूरा आराम हो जाता। और आराम बतान क्यों, बहुत आराम बना, क्योंकि दोस्तों हम जानते थे ना, हमको जब छोटे थे, बहुत छोटे, तब खांसी आती थी इतना मम्मी लगाती थी, तो हमको पता था। हम बहुत चीज़ की दवा जानते हैं, बताते हैं सबको, लेकिन ये सब कर नहीं पाते हैं। खांसी की दवा जानते हैं, और जुखाम की, अगर पेट झड़ रहा है, जिसको बहुत ज़्यादा पेट की दिक्कत है, उसकी दवा जानते हैं। और
चक्कर वक्कर जैसे डेंगू वाला हुआ है, ये सब के बारे में मतलब देसी नुस्खा जानते हैं। खाने पे बहुत ज़्यादा फायदा करता है, दवा से भी तेज आराम करता है। दवा रोज खाती थी, टॉनिक पीती थी कि अब खांसी बंद हो जाएगा, लेकिन 1% खांसी नहीं बंद हुआ था। लेकिन रात में पैर से की डीजल लगा के, और अगर मिट्टी का तेल मिलता तो और अच्छा रहता, क्योंकि वो ज़्यादा फायदा करता है। आपको कहाँ लगाना, किसी को भी खांसी उसी आए गले में लगाना है, यहाँ लगाना है और पैर के गोदोरी में लगाना है। लगाने के बाद सेक लेना है, सब सही हो जाएगा। तो चलिए, मेरा ये जुगाड़ काम कर गया और सालू जी का तबीयत अभी बहुत अच्छा है। और अभी खाना पीना बन रहा है। प्रिया भाभी खाना बना रही हैं तो गाना सुन रही हैं कि नैनों से छुप के प्यार किया जाता है, चोरी चोरी। अरे राज भाई ना है, कैसे प्यार करबू। चला बेचारी गाना सुन के याद करते। यहाँ पे सालू जी बैठी हैं, इनसे ही कुछ थोड़ा हलो हाय हो जाए। बोलो। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हमारा तबीयत अच्छा लग रहा है अभी तक। अब आगे देखा जाए आगे कब उनका तबीयत खराब हो जाएगा कुछ भरोसा नहीं। और दोस्तों, मेरे जीभ पे क्या हो गया कुछ समझ नहीं, बहुत छोटे थे तभी से इससे दिख रहा है। चलिए ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। काला